बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बाजी परवीन और आप देख रहे हैं बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स। आज आपकी खिदमत में बहुत उम्दा नुस्खा है, बहुत ही फ़ायदेमंद है खांसी के मरीज़ों के लिए जिनका मुसलसल खांसी आती है। आज मेरी वीडियो को अंत तक देखना है, सुनना है, स्किप नहीं करना है ताकि आपकी परेशानी ख़त्म हो जाए। जो भी लोग जो है खांसी के मरीज़ हैं, ये मेरा नुस्खा इस्तेमाल करेंगे, इंशाल्लाह उनको बहुत जल्द फ़ायदा होने वाला है। तो आइए जानते हैं कि आपने क्या चीज़ें लेनी है और इसका इस्तेमाल किस तरह करना है। जी तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो में बहुत उम्दा नुस्खा है जो मैं आपकी खिदमत में पेश कर रही हूँ और मेरा तजर्बे से गुजरा हुआ नुस्खा है। जो लोग भी सर्दी के अंदर खांसी के मरीज़ हैं उनके लिए बहुत ही अहम जो है ये दवा है और आप इस्तेमाल करेंगे इंशाल्लाह ताला आपकी खांसी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। बहुत ही जो है परेशानी वाली बात नहीं है। बहुत ज़्यादा लोग परेशान होते हैं कि बहुत सारी चीज़ें होंगी, नहीं, बहुत ज़्यादा दवा नहीं है, थोड़ी सी दवाएँ हैं आपके किचन में मौजूद हैं। किचन में जाएँ, ये दवा बनाएँ और अपने जो है खांसी वाले मरीज़ हैं उनको फ़ायदा हासिल जो है दें, ताकि ये दवाई जो बनाएंगे तो इंशाल्लाह ताला खुद देखेंगे कि उनको बहुत फ़ायदा होने वाला है। तो ये इसमें जो चीज़ें आपने इस्तेमाल करनी है, इनको बताने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा ताकि आपको सबसे पहले मेरी वीडियो मिल जाए। तो अब आपने क्या करना है, सौंठ का इस्तेमाल करना है। जो अदरक की सूखी हुई सौंठ होती है, ये अदरक की सूखी हुई सौंठ जो है आपको पंसार की दुकान से मिल जाएगी। अगर नहीं तो कोई बात नहीं, आप जो है घर के अंदर भी अदरक को सुखा सकते हैं। इस तरह की ये सौंठ बन जाएगी। तो ये आपने जो है इस्तेमाल में लेनी है। अब आपने क्या करना है जी, इसके बाद जो है आपने हल्दी का इस्तेमाल करना है। हल्दी जो है ये भी आपके किचन में मौजूद है, ये भी आपके लिए बहुत ही उम्दा रहेगी। और इसके बाद आपने मिश्री का इस्तेमाल करना है। मिश्री जो है ये भी आपको जो है आसानी से मिल जाएगी घर के अंदर। चीनी के बाद जो है आप मिश्री का इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ही फ़ायदेमंद है। एलोवेरा जेल, एलोवेरा जेल जो है ये आपने क्या करना है, इसके घर अगर आपके घर में जो है एलोवेरा जेल मौजूद है तो आपने एलोवेरा जेल को जो है आपने तोड़ने के बाद इसको जो है इस तरह जो है आपने इसको खड़ा कर लेना है, ताकि इसके अंदर से जो है पीले रंग का, क्योंकि मैं इसको इस्तेमाल करा था मैंने, तो ये मैं खड़ा कर कर इसको मैं ये इसका पीले रंग का जो है वो मैं निकाल चुकी हूँ। तो ये जो है आपका गूदा जो है इसके अंदर पीले रंग का वो जो निकलेगा, जैसे वो बहुत कड़वा होता है, वो आपने निकाल लेना। तकरीबन आधा घंटा घंटा आपने इस तरह इसको खड़ा रखना है। किसी भी प्लेट में, किसी बर्तन में आप इसको खड़ा रखते, गिलास के अंदर खड़ा कर दे। तो ये जब से ही जो आपका ये पीलापन इसके अंदर से निकल जाए, ख़त्म हो जाए, तो फिर आपने जो है इसको एलोवेरा जेल का रस आपने निकाल लेना है। इसका जो है गूदा आपने अंदर का लेकर इसको ग्राइंड करने के बाद आपको ये रस मिल जाएगा। तो ये रस आपने इसका जो है दवा में शामिल करना है, ठीक है जी। ये एक आपको एलोवेरा जेल का ये एक बहुत ही अच्छा मैंने तरीका बताया, जो कि जो पीले रंग का जो होता है वो अंदर का जो जहर होता है वो निकल जाएगा। और फिर ये आपने जो है इसको एलोवेरा जेल के गूदे को इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले जो मैं थोड़ी सी अलामत बता दूं, जिनको मुसलसल खांसी होती है, तो ऐसी खांसी जो 3 हफ्ते या इससे ज़्यादा अरसे तक बरकरार रहे, तो जबकि बुखार या एलर्जी वगैरह भी ना हो, तो ये फेफड़ों के कैंसर के इब्तदाई अलामत हो सकती है। खून के कैंसर की सूरत में यह अलामत ज़ाहिर होती है, ख़ास तौर पर अगर खांसी में खून आने लगे। फेफड़ों के कैंसर के शिकार अफराद के सीने में दर्द भी हो सकता है, जो सीने से कंधों या नीचे बाजू तक फैलता हुआ महसूस होता है। ये खांसी की अलामत है। अब मैं आपको बताती हूँ कि ये इन चीज़ों का आपने इस्तेमाल कैसे करना है। और इसमें जो चीज़ें आपने, एक और चीज़ है वो है तुख्मे जो सुर्स होती है ना, सुर्स के बीज भी इसमें 1 चम्मच आपने इस्तेमाल कर लेने हैं। अब मैं आपको क्वांटिटी बताती हूँ कि ये क्वांटिटी आपने कितनी लेनी है जो खांसी के मरीज़ों के लिए आपने ये दवा तैयार करनी है। तो अब हमने क्या करना है, एलोवेरा का मैंने तरीका बता दिया कि एलोवेरा का रस आपने जो है किस तरह पहले ये इसका जो है पीलापन जो इसका निकलेगा वो आपने दूर ख़त्म कर देना। इसके बाद जब वो निकलना टपकना शुरू जैसे होता है, तो उसके बाद जब टपकना ख़त्म हो जाए, फिर आपने एलोवेरा जेल के गुदे को इस्तेमाल करना है, ठीक है जी। आपने डायरेक्ट काट कर उसी वक्त आपने इसको गूदे को इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना। तो जैसे ही आपने ये काटा, इसका रस निकाला, वो पीलेपन ख़त्म किया, उसके बाद आपने इसके गूदे का रस निकाल कर आपने 1 कप तकरीबन आपके पास रस मौजूद होना चाहिए एलोवेरा का, ठीक है जी। इसके बाद सौंठ जो मैंने दिखाई है आपको, 1 चम्मच आपने या आधा चम्मच आपने सौंठ का पाउडर बना लेना है, ये लेना है। सुर्स के बीज आपको मिल जाएंगे, 1 चम्मच आपने लेने हैं, वो पंसार की दुकान से आपको मिल जाएंगे, 50 ग्राम लेकर आए। उसमें से आपने 1 चम्मच ले लेना है।
हल्दी आपने जो मैंने दिखाई है 2 चुटकी, ये चुटकी है आपकी 2 चुटकी, इसमें जितनी हल्दी आ जाए ये लेनी है। मिश्री आपने पाउडर बनाकर 1 चम्मच आपने मिश्री का मिलाना है। तो आपने क्या करना है, इसको पकाना है। 3 बार आप पिलाएंगे दिन में, बलगम के लिए, सीने में दर्द के लिए, बच्चों के लिए, बड़ों के लिए बहुत ही मुफीद दवा है ये। जब बन जाएगी आप खुद देखेंगे कि बहुत ही अच्छी और फ़ायदेमंद बन गई है। तो इसको आपने क्या करना है, पकाना है। 1 गिलास पानी ले लें, उसमें ये सारी चीज़ें मिलाएं, इसको पकाएं। पकाने के बाद आपने मरीज़ को छान कर पिला देना है। आप यकीन जाने इतना अच्छा नुस्खा बनेगा, इतना बेहतरीन नुस्खा बनेगा कि क्योंकि सौंठ जो है ये जब पाउडर बनती है तो इसमें थोड़े थोड़े रेशे आ जाते हैं, तो मरीज़ को आसानी रहेगी पीने में। आप इसको छान लें, ठीक है जी। छानने के बाद मरीज़ को पिलाएं। इंशाल्लाह आप देखेंगे कुछ ही दिनों के बाद बिल्कुल खांसी का जो है ख़ात्मा हो चुका होगा। मरीज़ जो है बिल्कुल सांस लेगा अच्छे तरीके से और अपने बाकी ज़िंदगी के काम जो है वो कर रहा है वो करेगा। बच्चे जो हैं वो भी इस बीमारी में मुब्तला होते हैं, वो भी परेशानी से बचेंगे, आराम से सुकून की नींद सोएंगे। बच्चों को दे, क्वान्टिटी थोड़ी कम कर दे बच्चों के लिए, बड़ों के लिए जैसे मैंने बताया इतना ही आप बनाएं और पिलाएं। 3 बार दिन में पिलाना है। इंशाल्लाह ताला सारे मसले आपके हल हो जाएंगे। दुआ में याद रखिएगा। बहुत ही ख़ास और उम्दा वीडियो लेकर आपकी खिदमत में फिर हाज़िर होते हैं, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा भूख लग रही है और मैं खाना खाने के बाद आपके पास फिर हाज़िर होती हूँ। अल्लाह हाफिज़।